हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल कॉमर्स ग्रुप। आज मैं टॉपिक जो लेके आई हूँ वो है हमारा हिंदी टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड। तो आज मैं आपको बताऊँगी कि क्या क्या डाउट्स रहते हैं कैंडिडेट्स के, जो कि मेरे वीडियो पे खुद ही आए हैं, जो मैंने उठाए हैं अपनी वीडियोस से। तो वो आज मैं डिस्कस करने वाली हूँ आपसे, और साथ में ही मैं आपको बताऊँगी कि मैंने कैसे 20 डेज़ में, अप्रॉक्सीमेटली 20 डेज़ में अपना टाइपिंग टेस्ट हिंदी का प्रिपेयर किया था। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल 20 डेज़ में मैंने किया था 4000 kbps की स्पीड मेरी आ गई थी। तो कैसे आई थी, तो सबसे पहले मैं बताती हूँ कि मुझे पहले से क्या आता था। पहले से मुझे सिर्फ कुछ कीज़ याद थी हिंदी की, इंग्लिश कीबोर्ड पे। ठीक है, तो मुझे कोई कोड्स याद नहीं थे, कोई कोड मैंने नहीं याद किए थे कभी, ना मुझे आते थे। उसके बाद बस मुझे देख देख के टाइप करना आता था। और फिंगर्स पे मुझे ना वर्ड्स याद थे, ना मैं बिना देखे टाइप कर सकती थी। ठीक है, तो फिर मैंने फ़र्स्ट डे जो मैंने किया, तो फ़र्स्ट डे मैंने वैसे ही किया जैसे मैं करती हूँ, तो उससे मेरी स्पीड नहीं बढ़ी। दूसरे दिन भी नहीं बढ़ी, तीसरे दिन भी नहीं बढ़ी। उसके बाद फिर चौथे दिन से मैंने अपना चेंज किया कि नहीं, ऐसे नहीं हो पाएगा, मुझे याद करना ही पड़ेगा फिंगर्स पे, ये बिना देखे टाइप करना ही पड़ेगा। ठीक है, तो फिर मैंने तब स्टार्ट किया। तो आप यकीन मानिए, मेरे भी वैसे ही हालत थी जैसे कि आप फर्स्ट डे पे अगर आप अपना हिंदी टाइपिंग टेस्ट जिसे कुछ नहीं आता वो स्टार्ट करेगा, वैसा ही था। ठीक है, तो मुझे नहीं आते थे कोई फिंगर्स पे कोई वर्ड याद नहीं थे, तो फिर मेरे लिए बहुत मुश्किल हो रहा था वो। तो फिर मैंने पहले फ़र्स्ट जो बीच वाली रो है उसको याद किया, उसके उसमें एक दिन उसी की प्रैक्टिस की। फिर अगले दिन नीचे वाले की रो की भी प्रैक्टिस की, फिर ऊपर वाले रो की प्रैक्टिस की अगले दिन। ठीक है, ऐसे मैंने कुछ दिन सिर्फ एक एक रो उठाई, उन्हीं की प्रैक्टिस की, और वही वर्ड्स जो रोज़ में आते थे उन्हीं वर्ड्स को लिखा, उन्हीं की प्रैक्टिस की। तो ऐसे धीरे धीरे मुझे वर्ड्स याद हो गए, कि अपने फिंगर्स पे वर्ड्स याद हो गए कि कौन से वर्ड कौन से फिंगर पे है। ठीक है, उसके बाद फिर मैंने थोड़ा पैराग्राफ उठाना स्टार्ट किया। उसके बाद मैंने ऑनलाइन आपको साइट बताई भी है वो अपनी वीडियो पे, उस पे गई, और उस पे मैंने पूरा दिन मैंने मतलब रात के 10 बजे तक मैंने सिर्फ हिंदी टाइपिंग टेस्ट की तैयारी की, और किसी एग्ज़ाम के प्रिपेयर नहीं किया। आगे मेरा एक और एग्ज़ाम आने वाला था, लेकिन मैंने छोड़ दिया, मैंने इसी की प्रिपेयर किया। ठीक है, इसी के लिए प्रिपेयर किया। तो 20 डेज़ में मेरा आ गई थी स्पीड 20 WPM की स्पीड आ गई थी। और वहाँ पे जब मेरा हिंदी टाइपिंग टेस्ट हुआ सेंटर पे, तो मेरा क्लियर भी हो गया। ठीक है, मैंने आपको दे रखा है उसका प्रिंट आउट अपने वीडियो पे, तो वो मेरा ही प्रिंट आउट है मेरे टाइपिंग टेस्ट का, जो मैंने क्लियर किया था। तो अब अगर आपको किसी को भी डाउट है कि 20 डेज़ में हो जाता है कि नहीं होता टाइपिंग टेस्ट घर में, तो हो जाता है। मैं कहीं नहीं गई थी कोचिंग के लिए, कहीं नहीं सीखा था मैंने, घर पे ही सीखा था मैंने। ठीक है, तो फर्स्ट तो ये था कि मैंने कैसे प्रिपेयर किया था। अब जो वीडियोस में मेरे लोगों के डाउट्स आए, कैंडिडेट्स के डाउट्स आए हैं, वो मैं आपसे डिस्कस करूँगी कि क्या क्या डाउट्स हैं, और आपको भी ये डाउट्स आ सकते हैं। मुझे भी आए थे, मैंने भी काफ़ी सर्च किया था कि KDPH 4000 KDPH की स्पीड WPM में होती कितनी है, कितनी हमें स्पीड, हमारी स्पीड, क्योंकि WPM में ही ज़्यादातर जो ये कीबोर्ड होते हैं, जो हमारे टाइपिंग टेस्ट होते हैं, वो WPM में ही देता है। ठीक है, तो फिर ये सारे डाउट्स, और भी डाउट्स हैं जो मैं आपके सामने क्लियर करूँगी। तो मेरी वीडियो पे जो डाउट्स थे, उसमें पहला डाउट था कि 4000 KDPH WPM में कितना होता है। ठीक है, 4000 KDPH अगर हम WPM में देखें तो वो कितना होता है, तो वो हम अब उसको कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, तो 1 वर्ड होता है 5 की स्ट्रोक के बराबर। ठीक है, मतलब आपने अगर कीबोर्ड में 5 की दबाई हैं, तो वो 1 वर्ड के इक्वल माना जाएगा। कोई भी वर्ड हो, भले वो आप स्पेस बार दबा रहे हो, आप कुछ भी दबा रहे हो उसमें, तो वो 1 वर्ड कैलकुलेट होएगा KDPH में। ठीक है, तो अगर आपका 4000 KDPH मांगा है, तो 4000 डिवाइडेड बाय 5 इंटू 60। ठीक है, इसको मिनट में हम कन्वर्ट कर रहे हैं, तो 60 से डिवाइड करेंगे, तो उसके बाद हमारा आ जाएगा 13.33 WPM। मतलब 4000 KDPH की जो स्पीड होती है वो 13.33 WPM के बराबर होती है। तो जिसकी भी अगर 13.5 आ रही है, तो 13.5 14 आ रही है, तो वो अपने आप को सेफ समझें कि आप इतनी स्पीड पे आप क्लियर कर लेंगे। लेकिन घर पे आपकी ज़्यादा ही आनी चाहिए इससे, भले ही एग्ज़ाम में इतनी ही आ जाए तो आपका क्लियर हो जाएगा।
तो ये हमारा फर्स्ट डाउट था। अब हम सेकंड डाउट पे बात करें तो सेकंड डाउट था हमारा 4000 kbps कितने दिन में हमारा 4000 kbps की स्पीड आ जाएगी। ठीक है, तो ये मेरी 20 डेज़ में आ गई थी, तो आपकी भी आ जाएगी। आप अगर पूरे दिन अगर हाँ ये है कि मैंने पूरा दिन सिर्फ यही टाइपिंग टेस्ट ही किया था। ठीक है, तो मैंने कोई और पेपर की तैयारी नहीं की, कुछ और नहीं किया उस दिन कोई 20 डेज़ मैंने सिर्फ हिंदी टाइपिंग टेस्ट ही किया, और कुछ नहीं किया उसके अलावा। कोई पेपर कोई टेस्ट की तैयारी नहीं की, कोई पेपर नहीं उठाया, कुछ नहीं। सिर्फ मैं मेरे रात को 11-12 बजे तक मैं सिर्फ हिंदी टाइपिंग टेस्ट करती थी, तो मेरा हो गया था। ठीक है, तो ये 20 डेज़ में क्लियर हो सकता है, तो यस हो सकता है। हमें कैसे पता चलेगा कि एग्ज़ाम में कि हमारा क्वालिफ़ाई हो गया है कि नहीं हो गया है, तो ये काफ़ी के डाउट्स हैं। तो ये आपको एक प्रिंट आउट मिलेगा जिसमें आपको आपका अगर क्वालिफ़ाई हो गया होगा तो उसमें आ जाएगा कि आपका क्वालिफ़ाई हो गया। अगर नॉट क्वालिफ़ाई लिखा है तो आपका नहीं हुआ। ठीक है, तो ये हमारा थर्ड क्वेश्चन था। अब फोर्थ क्वेश्चन में पूछा गया है काफ़ी लोगों ने कि हम बैक स्पेस और ऑल्ट की यूज़ कर सकते हैं कि नहीं। तो यस हम कर सकते हैं, बैक स्पेस और ऑल्ट की वहाँ पे यूज़ किया जा सकता है। तो उसके बाद हमारे का अभी कैंडिडेट्स हैं कि ऑल्ट कोड याद नहीं हो रहे, तो कौन कौन से करने ज़रूरी हैं। तो मैं आपको बताती हूँ, मैंने सारे कोड्स याद नहीं किए थे। फर्स्ट मेरा टाइपिंग टेस्ट था, उसमें तो मैंने काफ़ी कम कोड्स याद करके गई थी मैं। समय भी काफ़ी कम था उस टाइम, तो फिर मैंने नहीं किए थे। जितने मैंने किए थे मैं आपको बता देती हूँ, इससे मेरा क्लियर हो गया था। तो ये तो आपको ज़रूरी करने ही करने हैं, बाकी भी करने हैं। तो इसमें सबसे पहले है ऑल्ट 0161। ठीक है, तो मैंने साथ में लिखे हुए हैं कि किसका कोड है, आप देख सकते हैं। हिंदी में चंद्रबिंदु का कोड है। फिर ऑल्ट 0188, ऑल्ट 0189, ऑल्ट 0170, ऑल्ट 0217, ऑल्ट 0228, ऑल्ट 0216, ऑल्ट 0230, ऑल्ट 0231। ठीक है, ये इनके सामने लिखे हुए हैं मैंने हिंदी में, इसका जो भी ये जिनके भी ये कोड है। तो ये आप ये याद करके जाना ज़रूरी है। ये तो ये वर्ड्स काफ़ी कॉमन है, तो ये आ ही जाते हैं। ठीक है, तो बाकी भी आपको याद करना है, लेकिन ये आपको अगर आपके पास टाइम कम है तो इनको तो याद करके ज़रूर जाना है। तो यही था आज का जो मेरा टॉपिक था। तो होप आपको मेरा टॉपिक पसंद आया। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। थैंक यू।